density will increase, right? When the population will increase, finally the population density will increase. So the resources are limited everywhere. Everywhere resources are limited. So certainly to use the same resources, many individuals of the population will compete them, right? They are competing for the same resources many times, okay? Other individuals of the, different individuals of the different population or individuals of the different population, they also interact many a times, not for the single resources, but maybe for different resources, but related for both the population, right? Many times, two very, different kind of animals, they are also interacting, right? Not for the same resources, but they are many times dependent upon each other. Okay, काफी एक दूसरे से उसको मतलब होते हैं, दोनों इंटरेक्शन करते हैं, हो सकता है दोनों एक दूसरे को फायदे पहुंचाते हो, दोनों एक दूसरे को हार्म करता हो, दोनों एक दूसरे से न्यूट्रल रहता हो, डिपेंड्स. आई मीन द थिंग इज दैट द पॉपुलेशन, वट एवर पॉपुलेशन देयर, दे आर इंटरेक्टिंग टू इच अदर. हमने पहले भी चीज बात करी थी कि सिंगल पॉपुलेशन कैनॉट एग्जिस्ट एनीवेयर, राइट? फॉर लॉन्ग टाइम एग्जिस्ट नहीं करेगा. सो ईच एंड एवरी पॉपुलेशन, जैसे हम बोलते हैं कि वी डोंट हैव एनीथिंग टू डू विद द डॉग्स, राइट? चलो जो डॉग लवर्स हैं अच्छी बात है, बट दोज हु आर नॉट द डॉग लवर्स, दे आर सेइंग नो, डॉग्स आर वेरी बैड फॉर द सोसाइटी एंड द, बट नो, दिस इज रॉन्ग आइडिया एंड रॉन्ग कॉन्सेप्ट. एक्चुअली दे आर पार्ट ऑफ आर इकोसिस्टम एंड दे आर वेरी वेरी यूनिक रोल इन आर इकोसिस्टम. सो दे आर certainly necessary, and knowingly or unknowingly we are interacting with the different animals, different, you know, populations, right, to survive even in the unlimited resources. Aisa hota nahi unlimited resources, but kuch bhi ho, we have to have interact with the different population, right? So in this section we discuss the population interaction. Hum yahan pe population interaction ki baat karenge, okay? So here the population interaction takes place in different ways. So ecologists, they classified these interactions into the six different types. छह अलग अलग type में हम इसको divide करके यहाँ पे देखेंगे. The first is the mutualism, right? Mutualism. Second is the competition. Third is the predation. Fourth, parasitism, commensalism and amensalism. ये छह हमारे book में दिए हुए हैं, right? Okay. So interaction, certainly यहाँ पे interaction between the two species, maybe of same population, right? I mean individuals हम बोलते हैं तो same population में होती है, otherwise species हम बोल रहे हैं, certainly two different populations are there. तो हम यहाँ पे population interaction पढ़ रहे हैं, that means दो अलग अलग population. So they are writing here species A, this is from population A and this is from population B. This is the population, species B is the population B, right? So what happens in the mutualism? Both the species or both the population, they are interacting to each other and both are beneficial to each other. दोनों एक दूसरे को benefit पहुंचा रहा है, तो यदि beneficial है तो हम plus sign से यहाँ पर denote करते हैं. So see, this is the plus, this is also the plus. So both are interacting. जैसे समझो कि हमारा एक घर है and one room is always not occupied by any person, right? खाली रहता है वो, उसमें और भी साफ सफाई करना भी हमें मुश्किल पड़ता है. तो व्हाट आई कैन डू, आई कैन सर्च फॉर यू नो पीजी, आई मीन कोई उसमें रहे और पीजी के तरह से रहे उसमें, आई मीन मे बी. तो यहाँ पे हम क्या करते हैं कि पीजी विल पे यू द मनी, राइट, फॉर दैट रूम, ओके? एंड व्हाट यू आर गेटिंग मनी एंड पीजी इज गेटिंग शेल्टर, राइट? जो कोई रह रहा है उसमें पेइंग गेस्ट रह रहा है, वो सेल्टर उसको मिल रहा है, और आपको क्या फ़ायदा हो रहा है? यू आर गेटिंग रेंट, यू आर गेटिंग क्लीन रूम एवरी टाइम, कुछ भी हो रहा है तो दे विल इन्फॉर्म यू, राइट? तो यहाँ पे दोनों को फायदा हो रहा है, बोथ आर गेटिंग बेनिफिटेड, राइट? दोनों को बेनिफिट हो रहा है. सो दिस इज कॉल्ड म्यूचुअलिज्म. तो इस तरह से हमने जस्ट एक एग्जाम्पल यहाँ पर रखा, बट बहुत सारे एग्जाम्पल देखेंगे आगे, और एग्जाम्पल हमको प्रिसाइजली याद रखना होगा, एग्जाम में वही पूछेगा आपको, नीट में, बोर्ड में.
तो दोनों के दोनों को यहाँ फायदा हो रहा है, दिस इज म्यूचुअलिज्म। बट मेनी ए टाइम्स कॉम्पिटिशन होती है, और कॉम्पिटिशन यदि सेम रिसोर्सेज के लिए सेम हो सकता है, मेटिंग पार्टनर के लिए हो सकता है, मेनी मेनी डिफरेंट यू नो रिसोर्सेज आर देयर फॉर विच, फूड के लिए हो सकता है, तो कॉम्पिटिशन में दोनों को हार्म होता है, घाटा होता है, बोथ आर गेटिंग यू नो दे आर नॉट इन द यू नो बेनिफिटेड स्टेट, सो बोथ आर गेटिंग हार्म, राइट। तो इसलिए माइनस से यहाँ पे दिया, कॉम्पिटिशन में दोनों को घाटा होता है। देन प्रिडेशन, प्रिडेशन इज समथिंग वेयर द वन स्पीसीज गेट्स बेनिफिटेड एंड अनदर इज गेटिंग सम, आई मीन दे आर नॉट गेटिंग समथिंग फ्रॉम दैट, आई मीन उसको इवन क्या होता है कि दे आर गेटिंग लॉस, एक्चुअली उसको लॉस होता है, समथिंग इज लूजिंग, सो दिस इज प्लस एंड माइनस, सो दिस इज प्रिडेशन, राइट। ओके, एंड देन दूसरा है पैरासिटिज्म, राइट, प्रिडेशन एंड पैरासिटिज्म। पैरासिटिज्म में भी कुछ इस तरह से होती है, वन इज बेनिफिटेड एंड अनदर इज नॉट बेनिफिटेड, ओके। आई मीन नॉट बेनिफिटेड का मतलब यहाँ पे हार्म होता है, हार्म माइनस साइन का मतलब हार्म हार्म होता है, राइट, ओके। आई मीन दिस इज निगेटिव का मतलब हुआ कि दिस इज यू नो डिट्रीमेंटल, हम बोल सकते हैं कि निगेटिव का मतलब डिट्रीमेंटल हुआ, ओके। सो हियर वन इज बेनिफिटेड एंड अनदर इज डिट्रीमेंटल, आई मीन लॉस हो रहा है, घाटा हो रहा है उसको। कमेंसलिज्म, कमेंसलिज्म में एक को फायदा हो रहा है बट दूसरा अनअफेक्टेड रह रहा है, कोई उसको प्रॉब्लम नहीं है, राइट। आई मीन नो डिट्रीमेंटल इफेक्ट इज देयर, न्यूट्रल इंटरेक्शन हो गया। आई मीन बी स्पीसीज के लिए क्या हुआ, उसको कोई उससे बहुत लेना देना नहीं है, जैसे हम पेइंग गेस्ट रह रहे हैं घर में बट हमको बोल रहे हैं कि भाई हमको पैसे नहीं चाहिए, आप साफ सफाई रखो, देखभाल करो, दैट्स इट। तो उसे फायदा हो रहा है और हो तो मुझे भी रहा है फायदा कि साफ सफाई रह रहा है, बट ओके ठीक है, हम न्यूट्रल हैं कि चलो आई मीन ठीक है चलेगा, थोड़ा ऐसे भी रहे, ओके। नेक्स्ट है एमेंसलिज्म, एमेंसलिज्म में वन इज गेटिंग लॉस, राइट, यहाँ पे क्या हो रही है, लॉस हो रही है एंड अनदर स्पीसीज इज गेटिंग न्यूट्रल, उसको ना फायदा हो रहा है ना घाटा हो रहा है, सो दिस इज कॉल्ड एमेंसलिज्म। सो दिस टेबल विल सर्व यू, आई मीन इट प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल एंड इट सर्व यू टू सॉल्व द मेनी क्वेश्चंस, राइट। तो ये आप ध्यान रखना अच्छे से, राइट, कि म्यूचुअलिज्म में क्या हो रहा है, कॉम्पिटिशन, प्रिडेशन, पैरासिटिज्म, कमेंसलिज्म, एमेंसलिज्म, ओके। तो वन बाय वन हम इसके एग्जाम्पल्स को देखते हुए चलते हैं जो हमें पूछेगा एग्जाम में, राइट, ठीक है। तो चलिए कोशा जी पढ़िए। Can you think of any natural habitat on earth that is inhabited just by a single species? There is no such habitat and such a situation is even inconceivable. For any species, the minimal requirement is one more species on which it can feed. Even a plant species which makes its own food cannot survive alone. It needs soil microbes to break down the organic matter in soil and return the inorganic nutrients for absorption, and then how will the plant manage pollination without an animal agent? It is obvious that in nature, animal, plants, and microbes do not and cannot live in isolation but interact in various ways to form a biological community. Even in minimal communities, many interactive linkages exist, although all may not be readily apparent. Yes, good. Just a minute. So, yahan pe dekho. जस्ट ये बता रहा है कि इन नेचर द एनिमल्स, प्लांट्स, माइक्रोब्स, राइट, एवरीथिंग दे आर इंटरेक्टिंग विद इच अदर, सभी एक दूसरे से इंटरेक्ट करते हैं एंड फाइनली दे फॉर्म द कम्युनिटी, हम कम्युनिटी बनाते हैं और हम इसलिए सर्वाइव करते हैं, अकेला स्पीसीज सर्वाइव नहीं कर सकता है, एक सिंगल पॉपुलेशन दे वॉन्ट सर्वाइव, राइट, कुछ दिन तक रहेगा बट दिस इज वेरी इनकन्वीनियंट फॉर देम टू सर्वाइव ओवर देयर, कितना भी रिसोर्सेज क्यों ना दे दे उसको, राइट, ओके। So the biological community has been made, right? And here we discuss no doubt 6 different interactions, but many more other interactions are there that are not apparent actually, right? जो हमें दिखता नहीं है बहुत सही से या study हम नहीं कर पाते हैं, right? So all may not be readily apparent, but many more linkages are there. काफी अलग अलग तरह के interaction होते हैं और हो सकते हैं. Okay, चलो बढ़ो आगे.
Interspecific interaction arises from the interaction of populations of two different species. They could be beneficial, detrimental, or neutral. Neither harm nor benefit to one of the species or both. Assigning a plus sign for beneficial interaction, minus sign for detrimental, and zero sign for neutral interaction. Let us look at all the possible outcomes of interspecific interactions. Yes. Okay. तो देखो यहाँ पे हम जो पढ़ेंगे ये interspecific interaction है, मतलब दो species के बीच, दो population के बीच, दो species हम बोल दिए, दो अलग अलग population भी हुआ है ना, तो यहाँ पे हम interspecific interaction की बात करेंगे. So this interaction many times beneficial. यदि beneficial होगा तो हम उसको plus से designate करते हैं, plus sign से. If they are detrimental, harmful है, घाटा हो रहा है किसी को, तो उसको detrimental बोलेंगे और negative sign से हम उसको डिनोट करेंगे. एंड मेनी टाइम्स इट इज न्यूट्रल, कि कोई फर्क नहीं पड़ता है किसी को, राइट? सो दैट इज न्यूट्रल, तो उसको जीरो साइन से हम डिजिग्नेट करते हैं. तो उसके बाद देन वी हैव दिस टेबल पॉपुलेशन इंटरेक्शन का, राइट? एंड दिस टेबल वी इलेबोरेट इन द नेक्स्ट स्लाइड्स. ओके, चलो यहाँ से पढ़ो. बोथ द स्पीसीज, Both the species benefit in mutualism and both lose in competition in their interaction with each other. In both parasitism and predation, only one species benefited, parasite and predator respectively, and their interaction is detrimental to the other species, host and prey respectively. The interaction where one species is benefited and the other is neither benefited nor harmed is called commensalism. Yeah. In commensalism, on the other hand, one species is harmed whereas the other is unaffected. Predation, parasitism, and commensalism share a common characteristics. The interacting species live together, closely together. Yes. See, जो यहाँ पे table में हमने देखा उसी को just यहाँ words में convert कर दिया है. Right, mutualism and competition, right? I mean, both the species gets benefited in mutualism, right? Both are losing something in the competition. ये ध्यान रखना. Parasitism and predation, right? दोनों में क्या हो रहा है? One species gets benefited, right? Another gets harm, right? तो इसमें parasite बोलेंगे जो, you know, किसी organism के अंदर में रहता है, right? इन प्रेडेटर हम क्या बोलेंगे, जो किसी चीज को नुकसान पहुंचाता है, वो हम आते हैं आगे, हम बात करेंगे. ओके, एंड सो दीज इंटरेक्शंस आर डिट्रीमेंटल. पैरासिटिज्म एंड प्रेडेशन क्या होगा? पैरासिटिज्म एक के लिए बेनिफिशियल होगा, दूसरे के लिए डिट्रीमेंटल होगा. ओके, देन नेक्स्ट इंटरेक्शन इन विच द वन स्पीसीज बेनिफिटेड, विच इज कमेंसलिज्म, एंड लास्ट वन इज द एमेंसलिज्म, वेयर द वन स्पीसीज gets harmed and another gets benefited, right? ठीक है, इस तरह से यहाँ पे हम वन बाय वन इसको आगे देखेंगे, right? So here this line just you keep in mind. So predation and parasitism as well as the commensalism, ये तीन को हम बात यदि करें तो share a common characteristics, that is इंटरेक्टिंग स्पीसीज लिविंग क्लोजली टुगेदर. इन तीनों में हम देखेंगे पैरासाइट, जैसे हमारे अंदर यू नो फ्लैट वॉर्म पैरासाइट है, तो वी एंड फ्लैट वॉर्म और फिर राउंड वॉर्म जो भी हो, वी आर इंटरेक्टिंग वेरी क्लोजली. ये तीनों क्या बहुत क्लोजली रिलेटेड है, राइट? कौन कौन? प्रेडेशन, पैरासिटिज्म एंड कमेंसलिज्म, है ना? इसका एग्जाम्पल हम देखेंगे तो और भी क्लियर होगा. सो दे आर इंटरेक्टिंग very closely, these species are interacting very closely together, okay? और वो तीन जो है थोड़े distantly, they are related to each other, or they are interacting distantly to